आखिर क्या जादू होता है इन मॉडर्न लव सॉन्ग्स में जो वो सीधे हमारे दिल में उतर जाते हैं? चलिए आज एक गाने के बोलों के जरिए इस जादू को समझने की कोशिश करते हैं और देखते हैं कि कैसे कुछ खास शब्द मिलकर प्यार की एक पूरी खूबसूरत कहानी कह जाते हैं। तो सवाल यह है कि इन गानों में ऐसी कौन सी सीक्रेट लैंग्वेज होती है, वो कौन सी बातें और भावनाएं हैं जिनका हम पर इतना गहरा असर होता है। चलिए आज इसी रहस्य से पर्दा उठाते हैं। शुरुआत करते हैं इस एक लाइन से, तेरे बिना ये दिल अधूरा। इस एक छोटी सी लाइन में देखिए कितना कुछ छिपा है ना? एक अधूरापन, एक खालीपन, एक ऐसी फीलिंग जिसे शायद हम सब ने कभी ना कभी महसूस किया ही है। इसका सीधा सा मतलब है, विदाउट यू दिस हार्ट इज इनकम्प्लीट। कितनी सिंपल लेकिन कितनी पावरफुल बात है। और यही एक लाइन आज हमारे इस पूरे विश्लेषण का सेंटर पॉइंट बनेगी। हम देखेंगे कि कैसे गीतकार ऐसी ही लाइंस के दम पर जुनून और निर्भरता की एक पूरी दुनिया खड़ी कर देते हैं। तो हमारा पहला थीम है मेरी दुनिया तुम हो। यहां हम ये समझेंगे कि कैसे इन गानों में पार्टनर को एक इंसान से कहीं ज्यादा, लगभग भगवान का ही दर्जा दे दिया जाता है। उसे ही जीने की सबसे बड़ी वजह मान लिया जाता है। और इसकी पहली मिसाल ही देख लीजिए, पार्टनर को सीधे सीधे खुदा कह दिया गया। ये दिखाता है कि प्यार अब सिर्फ एक एहसास नहीं रहा, ये तो एक तरह की पूजा बन गया है, एक इबादत। और बात यहीं खत्म नहीं होती। खुदा से आगे बढ़कर अब वो पार्टनर ही पूरा संसार बन जाता है। मतलब एक ऐसी दुनिया जहां उसके अलावा और किसी चीज की कोई जगह ही नहीं है। और फिर आखिर में आती है ये लाइन जो सब कुछ साफ कर देती है। यहां प्यार जिंदगी का सिर्फ एक हिस्सा नहीं, बल्कि प्यार ही जिंदगी है। ये वो स्टेज है जहां उस इंसान के बिना शायद वजूद ही मुमकिन नहीं है। ठीक है, तो पार्टनर भगवान तो बन गया, लेकिन उसके आने से जिंदगी में आखिर बदलता क्या है? यहीं पर आता है हमारा दूसरा थीम, अंधेरे में एक रोशनी। यहां पार्टनर एक ऐसी ताकत के रूप में दिखाया जाता है जो जिंदगी के हर अंधेरे और हर अधूरेपन को मिटा देती है। जरा इस तुलना पर गौर कीजिए, कितना जबरदस्त कॉन्ट्रास्ट है। एक तरफ है अधूरा, अंधेरा, सूनी रात, और दूसरी तरफ पूरा, रोशनी और सुबह। मतलब जमीन आसमान का फर्क आ जाता है। और ये लाइन इस बदलाव को कितनी खूबसूरती से दिखाती है। सोचकर देखिए, सिर्फ एक मुस्कान में इतनी ताकत कि वो जिंदगी के सारे अंधेरों को मिटा दे। यही तो है इन गानों में प्यार की असली पावर। तो इससे हमें क्या समझ आता है? कि इन गानों में साथी सिर्फ एक दोस्त या पार्टनर नहीं है, बल्कि वो एक कैटलिस्ट है, एक जादूगर है जो एक बिल्कुल नई, रोशन और मुकम्मल दुनिया बना देता है। लेकिन एक सवाल उठता है, क्या ये प्यार सिर्फ इसी जिंदगी तक के लिए है? हमारा आखिरी और शायद सबसे गहरा विषय इसी सवाल का जवाब देता है। ये एक ऐसे वादे की बात करता है जो मौत के बाद भी खत्म नहीं होता। देखिए ये वादा कैसे स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ता है। शुरुआत होती है तुम्हारे लिए जीने से, फिर बात आती है तुम्हारे साथ जीने और मरने की, और आखिर में सबसे बड़ी कसम, हर जन्म में तुम्हें ही पाना। ये वादा अपने आप में प्यार की सबसे ऊंची सीढ़ी है। और ये लाइन, ये उस आखिरी वादे पर पक्की मोहर लगा देती है। अब प्यार सिर्फ एक जिंदगी का सौदा नहीं रहा, बल्कि ये जन्मों जन्मों का साथ बन गया है। ये प्यार को अमर बना देता है, हमेशा के लिए। और यहां इस गाने की पूरी यात्रा अपने शिखर पर पहुंच जाती है। अब प्यार सिर्फ भगवान जैसा नहीं, बल्कि उससे भी बड़ा हो गया है। ये वो पॉइंट है जहां मोहब्बत ही सबसे बड़ा मजहब, सबसे बड़ा धर्म बन जाती है। तो चलिए अब इन सभी बातों को एक साथ जोड़कर देखते हैं, आखिर वो फॉर्मूला है क्या जो मॉडर्न लव सॉन्ग्स को इतना असरदार बना देता है। तो ये है वो फॉर्मूला। सबसे पहले दैवत्व, यानी पार्टनर को भगवान बना दो। फिर परिवर्तन, मतलब उसे जिंदगी बदलने वाली ताकत दिखाओ। उसके बाद जन्मों जन्मों के वादे करो, और आखिर में पूर्ण समर्पण। बस यही है इन गानों का इमोशनल कोर। और जब ये सारे तत्व मिल जाते हैं तो क्या बनता है? एक ऐसे प्यार की तस्वीर जो हर तरह से परफेक्ट है, जिसमें कोई कमी नहीं, और जो हमेशा हमेशा के लिए है। ये वही प्यार है जिसे हम अक्सर फिल्मों और गानों में देखते हैं, और शायद अपनी जिंदगी में भी ढूंढते हैं। और आखिर में एक सवाल सबके लिए छोड़ जाते हैं, क्या ये गीत हमारी असल जिंदगी की हकीकत दिखाते हैं, या फिर ये हमारी उम्मीदों को ही एक नया आकार दे देते हैं कि प्यार को कैसा होना चाहिए? इस पर सोचिएगा जरूर।